मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा 2N3773 4 ट्रांजिस्टर से बना हुआ एम्पलीफायर बोर्ड जो कि 260 वाट का है। इसका आज रिव्यू दूंगा, कनेक्शन और साउंड टेस्ट। तो देखते रहिए। ये बोर्ड मैंने दो मंगाया था, दो कंपनी अलग अलग है। एक तो गुजरात में रह गया है और एक मेरे भाई के पास। ये 1 साल का पुराना बोर्ड है। एम्पलीफायर से निकाल के आपको दिखा रहा हूँ। कुछ वायर टूटा हुआ दिख रहा है आपको। ये एम्पलीफायर पे जब कनेक्शन दिया था तब ये वायर छोटा पड़ गया था, इसीलिए काटना पड़ा। लेकिन सारे कनेक्शन इसमें होके ही रहते हैं, आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। ब्लूटूथ रिसीवर के लिए जो 5 वोल्ट है उसमें भी पिन लगा रहता है और ऑडियो इनपुट का 3 पिन वो भी रहता है। खाली एक ब्लूटूथ रिसीवर खरीदना है आपको और एक ट्रांसफार्मर, आपका एम्पलीफायर रेडी हो जाएगा, चलने के लिए तैयार हो जाएगा। चाहो तो नया कैबिनेट खरीद सकते हो या फिर पुराना कैबिनेट पे भी इसको सेट कर सकते हो। ये बोर्ड ज़्यादा हीट भी नहीं होता है, आपको फ़ैन लगाने की ज़रूरत नहीं है। चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन फ़ैन ना लगाओ तो भी चलेगा ये बोर्ड। और इसका जो पोटेंशियल मीटर है, इसमें वॉल्यूम नॉब 4 लगाना पड़ेगा आपको। चलो फिर देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। वॉल्यूम में जो पोटेंशियल मीटर लगा है ये B47K का है, आप देख सकते हो। और एक बैलेंस एक साथ दिया गया है और 2 है, एक है बेस और एक ट्रेवल के लिए। उसमें भी जो पोटेंशियल मीटर लगा है वो भी B47K का है पोटेंशियल मीटर। बोर्ड देखने में ऐसा है। इसमें जो कैपेसिटर लगा हुआ है ये तो कैल्ट्रॉन का नहीं है, LRM लिखा हुआ है। ब्लूटूथ रिसीवर का 5 वोल्ट निकालने के लिए ये यहाँ पर लगा हुआ है 7805, आपको दिख रहा होगा। ये 5 वोल्ट का है। रेड इसका पॉजिटिव है और ब्लैक नेगेटिव है। आपको ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, इसका कनेक्टर लगा रहता है। आप सीधा ले जाके ब्लूटूथ रिसीवर पे जोड़ दीजिए। बोर्ड का जो ऑडियो इनपुट है ये 3 वायर है, इसमें भी कनेक्टर लगा रहता है। आपको सीधा ब्लूटूथ रिसीवर पे लगा देना है। ये ब्लूटूथ रिसीवर का 5 वोल्ट इनपुट है। ये तो आपको पता ही है, ये जो बोर्ड का कनेक्शन है बीच में हमेशा ग्राउंड रहता है, दोनों तरफ लेफ्ट और राइट रहता है। आप इसका पावर भी देख लेते हैं। इस बोर्ड को आप 12 वोल्ट से चला सकते हो, 18 वोल्ट से चला सकते हो और 20 वोल्ट से भी चला सकते हो। 3 एम्पियर का भी ट्रांसफार्मर लगा सकते हो या फिर 5 एम्पियर का भी। मैंने जब 20 वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाया था उसका एम्पियर था 3 एम्पियर और 12 वोल्ट 5 एम्पियर का और 18 वोल्ट 5 एम्पियर का। और कंपनी ने जो रिकमेंड किया है 18018 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर आपको लगाना है। इसमें जो ये जो 2 ब्लो एयर है ये इसमें 1818 आपको लगाना है, इसमें जोड़ देना है। और जो ये जो वाइट कलर है उसमें आपको 0 देना है, ग्राउंड। और में जो 2 कैपेसिटर लगा हुआ है वो 35 वोल्ट 2200 माइक्रोफैरड का है, आप देख सकते हो। 2 है। ऊपर आप देख सकते हो 4 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है 2N3773 का, हीट सिंक के साथ जुड़ा हुआ है। हीट सिंक काफ़ी बड़ा है। पीछे भी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर लिखा है 3055 260 वाट भी उल्टा सीधा लिख के रखा है। और USB एम्पलीफायर। स्पीकर का भी दिखा देता हूँ। ये जो ब्लैक है ये ग्राउंड है और स्पीकर राइट का पॉजिटिव ये है और ये इसका ग्राउंड है लेफ़्ट साइड का और लेफ़्ट पॉजिटिव यही है। यहाँ पर आपको 2 स्पीकर लगाना है। आप इसमें 120 वाट का ऊपर लगा सकते हो, एक 4 ओम पे। पॉजिटिव और नेगेटिव आपको दिखा देता हूँ। ये स्पीकर लेफ़्ट साइड का पॉजिटिव है नीचे और ये स्पीकर राइट साइड का पॉजिटिव है नीचे और स्पीकर का नेगेटिव ग्राउंड पे जुड़ा हुआ है। सोल्डरिंग भी देख लीजिए अच्छे से किया हुआ है। आप इसका कनेक्शन कर लेते हैं, फिर साउंड टेस्ट करूँगा। ये ब्लूटूथ रिसीवर से मैं इस बोर्ड को ऑडियो इनपुट दूंगा। ये जो पीछे इसका ग्राउंड और 12 वोल्ट लिखा हुआ है यहीं पे आपको 5 वोल्ट देना है और यहीं पे ऑडियो इनपुट का 3 पिन जोड़ देना है। ये हो गया ब्लूटूथ का 5 वोल्ट इनपुट। अब ऑडियो इनपुट की लाइन को भी लगा दूंगा। ब्लूटूथ रिसीवर पे ध्यान रखना, इसमें एक पिन में एंटेना का कनेक्शन रहता है, वो पिन छोड़ के आपको लगाना है। ब्लूटूथ रिसीवर का कनेक्शन तो हो गया। आप ट्रांसफार्मर की तरफ चलते हैं। ट्रांसफार्मर आपको दिखा देता हूँ। 12012 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है ये। इसका जो बीच में रहता है ब्लैक वायर वो इसका 0 है और दोनों तरफ 12 वोल्ट है। मैं इसको जोड़ दे रहा हूँ। ट्रांसफार्मर की 212 को मैं जोड़ दूंगा 2 ब्लो एयर जो है बोर्ड पे उसके साथ, आप देख लीजिए।
और ब्लैक के साथ वाइट। इसका ग्राउंड है और ट्रांसफार्मर का 0। और एक बार दिखा देता हूँ, उल्टा मत जोड़ देना। ये हो गया ट्रांसफार्मर का कनेक्शन। आप स्पीकर पे चलते हैं। स्पीकर की कनेक्शन देख लीजिए। यहीं पर लेफ्ट स्पीकर का पॉजिटिव लगेगा और ये जो ब्लैक वाला वायर है इस पे आपको नेगेटिव लगाना है स्पीकर का। और राइट चैनल भी देख लेते हैं। राइट चैनल में भी सेम है। ये जो ब्लैक वायर है ये ग्राउंड है और ये पॉजिटिव है। 2 चैनल पे मैंने 2 बुक सेल स्पीकर लगा दिया। एक बॉक्स में एक 8 इंच का ऊपर है 120 वाट 8 ओम का और एक 60 वाट ट्विटर लगा हुआ है। ये 2 बॉक्स का साउंड टेस्ट मेरे चैनल में है, आप जाके देख सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बोर्ड कैसा है वो मैं लास्ट में बताऊंगा और इसका प्राइस भी मैं बता दूंगा। डिस्क्रिप्शन पे बोर्ड का लिंक भी मिल जाएगा आपको। आप सुनते रहिए। Bluetooth mode paired. इस बोर्ड में हर चैनल पे आप 10 इंच 100 वाट तक का ऊपर लगा सकते हो। 4 ओम इम्पीडेंस होना चाहिए। ये बोर्ड आपको ऑनलाइन में 700 के अंदर मिल जाएगा। बहुत सारे कंपनी का है, कोई भी आप ले सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा।